ओहो, ये देखो, नॉनी और छोटा बालू दोनों गाड़ी पे कहाँ घूम रहे हैं। वाह! नॉनी ये डर्ट बाइक लेके घूम रहा है और छोटा बालू डंपर। चलो दोनों को साथ में चलाते हैं। ओ ओ ओ ओ ओ, ये क्या, नॉनी नॉनी आगे चला गया, स्कूटर को लेके फास्ट जल्दी चला गया। और ये हमारा छोटा बालू डंपर में धीरे धीरे जाते हुए। ओह, इतने सारे खिलौने, देखो वो जग्गू भी मिट्टी में बैठा है। ओह, ये देखो, काऊ, डक और मेंढक राजा, ये तीनों यहाँ बैठे बैठे क्या कर रहे हैं? बोलो जल्दी, क्या कर रहे हो तुम यहाँ पर? क्या करना है तुमको? चलो तुम ट्रैक्टर में बैठो तीनों, तुम्हें तालाब में लेके जाते हैं, पानी के अंदर नहलाएंगे। चलो इन तीनों को फिट करो, ट्रैक्टर के अंदर बिठाओ। मेंढक राजा को भी बिठाओ पीछे, बिठाओ मेंढक राजा को। ओ मेंढक राजा ने डक को भी गिरा दिया, फिट नहीं हो रहे हैं, लेकिन बिठाना तो पड़ेगा, एक ही ट्रैक्टर है, एक ही ट्रैक्टर के अंदर सबको ले जाना पड़ेगा हमें। चलो ट्रैक्टर लेके चलो इनको, बतख को और मेंढक राजा को तालाब में लेके चलो, वहीं पे इनको पानी में गिलाएंगे, नहलाएंगे। बड़ा मज़ा आएगा दोस्तों। वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जल्दी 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 लाइक करो, सब्सक्राइब करो। ओह, ये देखो, ये रहा हमारा छोटा सा तालाब। यहाँ पे तो ऑलरेडी फ्रूट्स हैं, बॉल है, मज़ा आने वाला है। डक और मेंढक राजा को भी पानी में गिराएंगे। चलो ट्रैक्टर को ऊपर लेके चलो, इन दोनों को पानी में गिराना है। चलो जल्दी से ऊपर चढ़ाओ चढ़ाओ, यस, चलो चलो चलो। ओ ओ, ये क्या, ट्रैक्टर भी पानी के अंदर गिर गया। पूरा ट्रैक्टर, बतख और मेंढक राजा तीनों पानी के अंदर। ये देखो, ओहो, मजा आ गया। चलो शाबाश, अब ये सारे खिलौने, डक, मेंढक राजा, बॉल, इनको हमें पानी से बाहर भी निकालना पड़ेगा, वरना ठंड लग जाएगी। चलो सारे फ्रूट्स को ट्रैक्टर में भरते हैं और ट्रैक्टर को सही रखो, नीचे गिर जाएगा। सारे फ्रूट्स को ट्रैक्टर के अंदर भरते हैं और रैंप से यहाँ से नीचे उतारेंगे। ओह, एक काम करते हैं, रैंप के सामने इन बॉटल्स को रखते हैं, ट्रैक्टर ऊपर से आएगा, इन बॉटल्स को टक्कर मारेगा। वाह, बड़ा मज़ा आने वाला है दोस्तों। चलो बोतल रख दी है, ट्रैक्टर फ्रूट्स से भरा ट्रैक्टर रैंप से नीचे आएगा और टक्कर लगाएगा बोतल्स को। ये है, देखो मज़ा आ गया, बोतल्स को उड़ा दिया। ओहो, मज़ा आएगा दोस्तों। ये लो, अब हम डंपर लेके आ गए हैं। डंपर सेट हो जा। नहीं हो रहा, लगता है डंपर खुद पानी में गिरेगा। ये नहीं गिरेगा, गिर जाएगा ऐसे तो दोस्तों। इसको सही रखो, सही रखो। डंपर के अंदर कीवी, ओके, तरबूज, दोनों को भरा। चलो जाओ, तुम बोतल को टक्कर मार दो। ये भी गया। डंपर भी गिर गया, पलटी मार दी उसने और बोतल को भी गिरा दिया। ये लो, एक और डंपर आ गया हमारे पास। इस डंपर के अंदर डक और मेंढक राजा और ओ ओ ओ, ये तो अभी डंपर पानी में गिर जाता। डंपर सही से रखो डंपर को। ये हमने पाइनएप्पल भी इसके अंदर रख दिया। चलो ट्रक, तुम साइड में हटो, हमें बोतल को जमाने दो। फिर से डंपर आएगा और इन बोतल्स को टक्कर मारेगा। बड़ा मज़ा आएगा दोस्तों। ओ ओ ओ, बोतल सही जमाओ, बोतल गिर गई सारी नीचे। ये लो, डंपर रेडी है हमारा। ये गया डंपर और तीनों, दो बोतल्स को गिरा दी, एक बोतल बच गई। दोस्तों वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय, टाटा।